इत्तेहाद न्यूज़ को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। ಇವತ್ತು ನಾವಿಲ್ಲಿ ಬೆಳಗಾವಿಯಲ್ಲಿ ಉತ್ತರ ಪ್ರದೇಶದಲ್ಲಿ ಮೌಲಾನಾ ಕಲೀಂ ಸಿದ್ದಿಕಿ ಅವರನ್ನು ಅರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿರುವ ವಿರುದ್ಧವಾಗಿ ಬೆಳಗಾವಿಯ ವಕೀಲ ಸಂಘಟನೆಗಳು ಹಾಗೂ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಿಂದ ಒಂದು ಪ್ರೆಸ್ ಕಾನ್ಫರೆನ್ಸನ್ನು ಕರೆದಿದ್ದೇವೆ. ಇದರಲ್ಲಿಯ ಮಹತ್ವ ಅಂಶವೇನೆಂದರೆ ಉತ್ತರ ಪ್ರದೇಶದ ಮೌಲಾನಾ ಅವರನ್ನು ಅರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿರುವಂತಹ ರೀತಿ, ಅವರ ಮೇಲೆ ಹಾಕಿರುವಂತಹ ಆಪಾದನೆಗಳು ಹಾಗೂ ಕಾನೂನಿನ ದುರ್ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಯಾವ ರೀತಿಯಾಗಿ ಉಪಯೋಗಿಸಲಾಗುತ್ತಿದೆ, ಕಾನೂನನ್ನು ತಮ್ಮ ಸ್ವಂತ ಉಪಯೋಗಕ್ಕಾಗಿ ಹೇಗೆ ಒಬ್ಬ ಧರ್ಮದ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳನ್ನು ಟಾರ್ಗೆಟ್ ಮಾಡಲಾಗ್ತಾ ಇದೆ ಅಂತ ನಾವಿವತ್ತು ತಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಕೆಲವೊಂದು ವಿಷಯಗಳನ್ನು ಇಡಬೇಕಾಗಿ ಈ ಒಂದು ಚಿಂತನೆಯನ್ನು ಕರೆದಿದ್ದೀವಿ. ಇದರಲ್ಲಿ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ 21 ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ರಂದು ಕೆಲವೊಂದು ಅಪರಿಚಿತ ಜನರು ಮೌಲಾನಾ ಸಿದ್ದಿಕಿ ಅವರನ್ನು ಅರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿದರು. ಅದನ್ನು ಅರೆಸ್ಟ್ ಅನ್ನಬೇಕು, ಕಿಡ್ನ್ಯಾಪ್ ಅನ್ನಬೇಕು ಅನ್ನೋವಂಥ ಒಂದು ಪ್ರಸಂಗ. ಅದೇ ಮರುದಿವಸವೇ ATS ಬಂದು ಹೇಳುತ್ತೆ ನಾವು ಮೌಲಾನಾ ಸಿದ್ದಿಕಿ ಅವರನ್ನು ಅರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ ಅಂತ. ಅಂದರೆ ಒಂದು ವ್ಯಕ್ತಿಯ ಕಾರ್ಯವನ್ನು ಒಂದು ಸರ್ಕಾರದ ವತಿಯಿಂದ ಆ ತಪ್ಪನ್ನು ಹೇಗೆ ಮುಚ್ಚಿಡಬೇಕಂತ ATSನ್ನು ತಂದು ಮುಂದೆ ನಿಲ್ಲಿಸಲಾಯಿತು. ATS ಪ್ರಕಾರ ಏನಿದೆ, ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಚಾರ್ಜಸ್ FIRಅಲ್ಲಿ ಏನು ಬಂದಿದೆಯಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ, ಮತ್ತು ATSನ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಪ್ರವರ್ತನೆ ಏನಿದೆ ಅದಕ್ಕೆ ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯಾದಂಥ ಸಂಬಂಧಗಳಿಲ್ಲ. ಪ್ರಶ್ನೆಗಳು ಬಂದ ನಂತರ ATS ಇಲ್ಲಿ ಯಾಕೆ ಬಂದಿದೆ, ATSನ ಕಾರ್ಯಪ್ರವರ್ತನೆ ಏನಿದೆ ಅಂತ ಕೇಳಿದಾಗ, ಪ್ರಶ್ನೆ ಬಂದಾಗ ಅವರು ವೇಜಿಂಗ್ ವಾರ್ ಅಗೇನ್ಸ್ಟ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಸೆಕ್ಷನನ್ನು ಹಾಕಿದರು. ಇಲ್ಲಿ ಕ್ಲಿಯರಾಗಿ ಕಾಣುವುದೇನೆಂದರೆ ತಮ್ಮ ತಪ್ಪನ್ನು ಅವರು ಮುಚ್ಚಿಕೊಳ್ಳಲು ATSನ್ನು ಯಾಕೆ ಈ ಕೇಸಿನಲ್ಲಿ ತಂದಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಉತ್ತರಿಸಲು ಅವರಲ್ಲಿ ಉತ್ತರ ಇಲ್ಲದಿದ್ದಾಗ ಅವರು ವೇಜಿಂಗ್ ವಾರ್ ಅಗೇನ್ಸ್ಟ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಅನ್ನೋ ಸೆಕ್ಷನನ್ನು ಅವರಲ್ಲಿ ಹಾಕಿ ಆ ATSನಿಂದ ಅರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿರೋದನ್ನು ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡಲು ಅವರು ಪ್ರಯತ್ನಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಇದೊಂದು ವಿಷಯ. ಎರಡನೇ ವಿಷಯ, ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಮನಿ ಲಾಂಡ್ರಿಂಗ್ ಕೇಸ್ ಆಗಿದೆ. ಮನಿ ಲಾಂಡ್ರಿಂಗ್ ಕೇಸಲ್ಲಿ ಭಾರತ ಬಿಟ್ಟು ಪರಕೀಯ ದೇಶಗಳಿಂದ ಏನು ಹಣ ಬಂದಿದೆ ಅದರದ್ದು ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಆಡಿಟಿಂಗ್ ರಿಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಇದೆ, ಅದೆಲ್ಲ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಕ್ಲಿಯರ್ ಆಗುತ್ತೆ. ಆದರೆ ಅವರನ್ನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ, ಉತ್ತರ ಪ್ರದೇಶದ ಇಲೆಕ್ಷನ್ ನಡೆಯುವಂಥ ಒಂದು ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಅವರನ್ನು ಅರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿರುವುದು ಖಂಡನೀಯ. ಈ ಖಂಡನೆಯನ್ನು ನಾವು ತಮ್ಮ ಮೂಲಕ ದೇಶಕ್ಕೆ, ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಪ್ರಧಾನಿಯವರಿಗೆ ಹಾಗೂ ಉತ್ತರ ಪ್ರದೇಶದಲ್ಲಿ ಏನು ಒಂದು ಗುಂಡಾ ರಾಜ್ ನಡೀತಾ ಇದೆ ಅದರ ವಿರುದ್ಧವಾಗಿ ಈ ಪ್ರೆಸ್ ಮೀಟನ್ನು ಕರೆದಿದ್ದೀವಿ. ಫರ್ದರ್ ಐ ವುಡ್ ಫಸ್ಟ್ ಲೈಕ್ ಟು ವೆಲ್ಕಮ್ ಆಲ್ ದ ಪ್ರೆಸ್ ರಿಪೋರ್ಟರ್ಸ್ ಫಾರ್ ಕಮಿಂಗ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಅಟೆಂಡಿಂಗ್ ದಿಸ್ ಪ್ರೆಸ್ ಕಾನ್ಫರೆನ್ಸ್ ಆನ್ ಜಸ್ಟ್ ಅ ಸಿಂಗಲ್ ನೋಟಿಸ್. ಮೇ ಆಪ್ ಸಬ್ಕಾ ಶುಕ್ರ ಅದಾ ಕರ್ತಾ ಹೂಂ ಕಿ ಇತನೇ ಶಾರ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಮೇ ಆಪ್ ಸಬ್ ಲೋಗ್ ಯಹಾಂ ಪೇ ಹಮಾರೇ ಗುಲಾಬೇ ಪೇ ಆಯೇ. ಪ್ರೆಸ್ ರಿಲೀಸ್ ಕಾ ಆಜ್ ಕಾ ಹಮಾರಾ ಕಂಟೆಂಟ್ ಯೇ ಹೈ ಕಿ A team of religious scholars and advocates of Belgaum hereby put out the press release in protest against the illegal arrest of Maulana Kalim Siddiqui on pretext of false allegation of religious conversion and so-called money laundering. Maulana Kalim Siddiqui was illegally arrested by some unknown persons on 21st September 2021. All of a sudden, from nowhere, on the next day, the UP ATS comes into picture with a 3-page press release and started leveling baseless allegations of Maulana Sahab, which are not supported by any witness, documents or material evidence, and also the contents of the complaint put forward neither attracts any of the sections of IPC nor anti-conversion law, but it is merely a case of tax evasion. Now the important question is that what is ATS doing in this case? If it is a question of foreign funding or tax evasion, ED is the right agency to investigate. So far from 2021 June, 11 people have been arrested in UP itself for the same offense, for which
Till date, no evidence has been provided by the ATS to the courts. It is shocking to see that UP ATS have brought forward allegations like Maulana Saab used to distribute free Islamic literature, funded madrasas, runs funded trust, believed in Sharia, records Islamic lectures on YouTube, and many such kind of foolish allegations which are within the very ambit of Article 27 of the Constitution. All these activities of Maulana have been bogusly connected to forced conversion just to prove the legal things into illegal arena. It is to be noted that all the accounts of Maulana Kaleem Siddiqui Sahab have been promptly edited till date. It is also surprising to see that at first the court rejects police custody and provides judicial custody to Maulana Sahab, but the very next day suddenly the police custody was granted. The concept of religious conversion in India is at question, as the Modi government itself said that there is no data to back this up, and also the NIA investigating in such kind of cases found no evidence in support. In fact, Article 25 of the Constitution clearly confers fundamental rights on citizen to profess, practice and propagate their religion. The Delhi High Court in March 2020 and the Supreme Court in April 21, while rejecting the content of forced conversion allegation, has clearly stated that converting to another religion is individual's choice and no law can stop them. Moreover, the media trial has been the most devastating thing in these cases, wherein baseless allegations are leveled on innocent scholars in the news channels without any evidence, which only promotes mob lynching like cases in the country. Just in this year 2021, a Christian pastor was allegedly attacked inside the police station in Raipur. Another pastor and his family were attacked at their home in Chhattisgarh, and Bajrang Dal goons attacked nuns and make them deboard the train in Kerala. The rise of all such incidents on various religious personalities is an alarming sign and a matter of grave concern. The Supreme Court is considered as a guardian of the fundamental rights. Hence, it's time the judiciary needs to jump in to protect the citizens, and the government needs to rethink about these kind of laws. All the allegations in this case are a matter of investigation and depends on FSL report. Hence, there is no legal ground to keep Maulana Sahab in jail whatsoever. We demand immediate release of Maulana Kaleem Siddiqui Sahab after the completion of successful 10 days police custody. If Maulana Kaleem Siddiqui Sahab is forced to further police custody, we will be forced to march on roads protesting within the four walls of the Constitution. देखिए, जैसा एडवोकेट ने हमारे बताया है, चार किस्म के जो आरोप हजरत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब पर लगे हैं वो सारे के सारे इनलीगल हैं, और जो बताया जा रहा है वो एक अफवाह है कि ऐसा कोई गलत काम मौलाना ने नहीं किया है। आप देखेंगे उन पे जो आरोप है धर्म परिवर्तन का, हमारा इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है आर्टिकल 25 में हर एक को इसकी इजाज़त है आज़ादी के साथ में अपने मजहब पे रह सकता है, अपने मजहब पर प्रैक्टिस कर सकता है, अमल कर सकता है, उसको प्रोपोगेट भी कर सकता है, तबलीग कर सकता है। यही काम मौलाना ने किया है। अगर ये मौलाना का करना गुनाह है, जुर्म है, तो जितने भी स्कॉलर्स हर तबके के हर मजहब के कर रहे हैं वो सारे के सारे मुजरिम हैं। या तो सबको ले जा करके जेल में डाल दो आप जैसा मौलाना को आपने डाला है, या दूसरा काम ये करना पड़ेगा आर्टिकल को आप हटा दीजिए इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन से, क्योंकि ये जो काम हो रहा है अंडर कॉन्स्टिट्यूशन हो रहा है, अंदर का कानून हो रहा है, और आप ऐसे आदमी को उठाते हैं तो सबको ही जो है आप डाल दीजिए जेल में, या तो फिर कानून को हटा दीजिए। अब जो दूसरा उन पर जो आरोप है रिलीजियस बुक को जो है डिस्ट्रीब्यूट करने का, हर कौम कर रही है, हर इंसान कर रहा है, क्योंकि इसको जो है करने का तरीका ही वही है कि जब तक आदमी बुक्स तकसीम नहीं करेगा, बुक नहीं फैलाएगा, लोगों को अपना प्रोपोगेट करेंगे कैसे? बुक के ज़रिए से प्रोपोगेट किया जाएगा, तबलीग उसी ज़रिए से की जाएगी, तो ये कोई अहम मुद्दा नहीं है। दूसरा, मैं आपसे ये बोलना चाहता हूँ कि मौलाना ने जो अपने दीन को प्रोपोगेट किया है वो कुरान के कानून के तहत में किया है, कुरान को फॉलो कर रहे हैं और कुरान की वजह से कुरान को फैला रहे हैं। उसी कुरान में सूरह नंबर 2 में एक आयत है, ला इकराह फिद्दीन, दीन के मामले में कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। अगर मौलाना ने किसी पे ज़ोर ज़बरदस्ती की है तो डायरेक्ट पहले उन्होंने कुरान के ख़िलाफ़ काम किया है,
तो ये हो ही नहीं सकता। कोई आम मुसलमान भी, कोई आम नागरिक भी जो है ज़बरदस्ती किसी पर कन्वर्शन के मामले में नहीं कर सकता, इसलिए कि वो तो कॉन्स्टिट्यूशन बाद में पहले कुरान को फॉलो करते हैं। तो कुरान को फॉलो करने वाला इंसान कुरान के अगेंस्ट कैसा काम करेगा, ये सोचने की बात है। तो कुरान के अंदर ऐसा कहीं भी नहीं है कि किसी पर ज़बरदस्ती अपने मज़हब को और अपने दीन को थोपो, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। और जहाँ तक मनी लॉन्ड्रिंग का केस मौलाना पे डाला गया है, उसको ATS का कोई संबंध नहीं है। जैसा हमारे वकील साहब ने कहा, इसका ED को जो है वो संबंध आता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट उसकी पूछताछ करेगी। आप देखें इंडिया में कितने केसेस ऐसे हो रहे हैं, सोनू सूद पर हुआ, कितने सारे BJP के MLA रहे, दूसरे MLAs रहे, जिन पर इनकम टैक्स की रेड आई, ATS ने उनको उठाया नहीं कभी। पहले जाकर के इन्फॉर्म किया, इन्विगेशन किया और कितना सारा लंबा चौड़ा, आज तक भी वो लोग जेल में नहीं है। अब मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब और मनी लॉन्ड्रिंग में आपने उठा के जेल में डाल दिया, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, कोई घर वालों को जो है इत्तला नहीं है, और डायरेक्ट ये सरासर जुल्म है, इसको मैं कंडेम करता हूँ और पूरी कम्युनिटी इसको कंडेम कर रही है, पूरे जितने जो है लोग यहाँ जमा हैं सब इसकी मजम्मत करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए और आइंदा भी किसी स्कॉलर को, दीनी स्कॉलर को, किसी भी जो है वो दीन के हो और किसी भी अदर इज़्ज़म के हो, ऐसा उठाना बिल्कुल गलत है, जुल्म है, ऐसा आइंदा नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा ही हुआ, 4 तारीख को मौलाना की सुनवाई है, आप बिल्कुल ATS के साथ में आप उनके ऊपर जो आरोप लगे हैं इन्वेस्टिगेशन कीजिए आप, और जो हो सकता है जल्द मुजरिम है तो भी साबित कीजिए। अगर वो मुजरिम नहीं है, बेगुनाह है, जल्दी उनको रिहा कीजिए। अगर आप लोग नहीं कर सकते हैं ऐसा, तो फिर पूरे के पूरे लोग मुसलमान और दूसरे तंजीमें भी, अदर कास्ट के लोग भी हमारे साथ तैयार हैं। हम पूरे इंडिया लेवल पर जो है वो प्रोटेस्ट करेंगे और कानून के कायदे के अंदर जो हो सकता है हम उसके मुताबिक एक्शन लेने के लिए तैयार हैं। तो मेरी इल्तिजा है कि 4 तारीख तक किसी भी सूरत में मौलाना को रिहा किया जाए, और आइंदा किसी स्कॉलर के ऊपर इस तरीके का जब तक आरोप जो है साबित नहीं होता उनको जेल में डालने की जो है बिल्कुल ऐसी कोशिश न की जाए। और हमारे वकील जितने बैठे हैं और दूसरे भी हमारे सदर, सेक्रेटरी, जिम्मेदार और दिगर कमेटियों के जिम्मेदारों ने एक मशवरे से मीटिंग करके हमने ये सारी बातें रखी आपके सामने। मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब एक इस्लामी स्कॉलर हैं, जिनके बयानात आज नहीं हैं बल्कि 40 से 50 साल गुजर गए, जो हिंदुस्तान लेवल पे हैं और बल्कि पूरी दुनिया में लोग उनको पसंद करते हैं, और जो भी उनके बयानात हैं आपके पास आज नहीं आए, UP हुकूमत हो या हिंदुस्तान की हुकूमत हो, इनके सामने ये बयानात आज नहीं आए, बल्कि 40-50 साल से एक आदमी काम कर रहा है। और आज उठाने का मकसद हमारे सामने यही बात समझ में आती है, इलेक्शन सामने हैं और ऐसे स्कॉलर को उठाकर हमें विरोध सिर्फ इस्लामी स्कॉलर का नहीं करेंगे, बल्कि जितने भी स्कॉलर हैं, चाहे वो हिंदू मज़हब के हों, सिख मज़हब के हों या ईसाई मज़हब के हों, हम सब की तरफ से ये पेश करेंगे, क्योंकि जमहूरी हुकूमत है, यहाँ हर एक को अपने अकीदे के एतबार से और यहाँ अमल करने के एतबार से और दावत के एतबार से पूरा इख्तियार है। और हम इसके बारे में पूरा विरोध करते हैं कि मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को जो बग़ैर किसी, यानी उन पर कोई भी यानी गुनाह उनका है ही नहीं हमारे इस्लामी एतबार से, कुरान के एतबार से, वो बिल्कुल इसमें पाक और साफ हैं। हमारी हुकूमत से दरख्वास्त है और तमाम मीडिया वालों से भी दरख्वास्त है कि ऐसे इल्ज़ाम जो उन पर बग़ैर किसी गुनाह के थोपे गए हैं, इन इल्ज़ाम को ख़त्म करके 4 तारीख तक उनको रिहा कर दिया जाए, क्योंकि इस्लामी स्कॉलर हैं और हमारे मज़हब के बड़े आलिम हैं, और हर मज़हब के जो भी बड़े आलिम या जिम्मेदार होते हैं हम उनके सब की तरफ से बात अर्ज़ करते हैं कि वो जो भी प्रचार करना चाहें, इस्लाम का हो या किसी भी मज़हब का हो, इस हिंदुस्तान के और इस भारत की हुकूमत में उसे इख्तियार है और हमें भी इख्तियार है, हम दावत देते रहेंगे। जैसे कुरान है, कुरान को छोड़कर हम कोई काम नहीं करते हैं, कुरान के मुताबिक हम अपने मुल्क में चलेंगे और हर मज़हब वालों के हम उसकी हम हर मज़हब वालों के साथ जो है उनका भी साथ देने के लिए तैयार हैं, हम किसी के ख़िलाफ़ नहीं जाते हैं और आइंदा में हमारा कोई ऐसा बयान उनके ख़िलाफ़ नहीं है। बस हमारी ये दरख्वास्त है कि हमारे स्कॉलर, इस्लामी स्कॉलर मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को छोड़ दिया जाए, रिहा कर दिया जाए। आइंदा किसी भी आलिम को इस तरह उठाना बग़ैर किसी इत्तला के, उनके घर वालों को भी इत्तला नहीं, और मदारिस पे कोई बात को तो अपना, जैसे कि पैसों के बारे में बात आई कि भाई इनको अकाउंट में इतना पैसा है, इतना, ये इस्लाम का एक तरीका है। एक आदमी जब मालिक के निसाब हो जाता है, इतने पैसे उसके पास हो जाते हैं जिस पर ज़कात फ़र्ज हो जाती है, तो 2.5% उसके निकालना उस पर वाजिब होता है। 1 लाख रुपए के
₹2,500 देना है गरीबों को, यतीम बच्चों को, बेवाओं को, और ऐसी बेनिकाह लड़कियां जो गरीब होती हैं, मोहताज होती हैं, उनकी मदद करना ये इस्लाम का फ़र्ज़ है। बल्कि हम सिर्फ मुसलमानों की मदद नहीं करते हैं, बल्कि हर मज़हब वालों का जो मोहताज है उनकी मदद करते हैं। जैसा कि मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को जिन्होंने भी ताउन किया, आज ताउन नहीं किया, ये हिंदुस्तान में, इस भारत में बेहिसाब मदरसे चल रहे हैं, बेहिसाब तंजीमें चल रही हैं। तंजीम अपने पैसों से नहीं चलती है, लोगों के ताउन से चलती है, और अल्हम्दुलिल्लाह वो जो ताउन हो रहा है लोगों की ज़रूरत के लिए हो रहा है और भारत के लोगों के लिए हो रहा है। इसलिए हम ये हुकूमत से दरख्वास्त करते हैं कि मौलाना कलीम सिद्दीकी को रिहा कर दिया जाए।